आज हम कन्वर्टर बनाएंगे और इसमें फॉल्ट आ रहे हैं। ये देखो, ये सुर्ख लाइट ऑन हो रही है इसमें। इसे हम खोलेंगे। इसमें देखेंगे कि इसमें क्या क्या फॉल्ट है। इसको हम इसकी सबसे पहले हम इसकी FUT चेक करेंगे, DC साइड वाले। इसके DC साइड वाले FUT ओके है। उसके बाद हम इसकी दूसरी चीज़ देखेंगे, जिस चीज़ में मसला आ रहा है। हम AC साइड वाले FUTs के चेक करेंगे कि इसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। इसकी एक FUT शॉर्ट बता रही है। अब हम इस FUT को निकालेंगे। FUT हमने निकाल लिया। अब दोबारा चेक करेंगे। अब ये बिल्कुल ओके होगी। इसकी ग्रीन LED ऑन हो रही है। इसमें जो एक FUT निकाली थी वो नहीं लगाएंगे। लेला गिन दे कर दो ये YouTube लगने को बस ले मैं गिना देवा मैं कपा दे मैं कपा दे दिखा दे मैं मैं देना दे दोबारा बैटरी से लगाएंगे।
अब इसके एसी बोर्ड चेक करेंगे। तो 20 वोल्ट आ रहे हैं, ड्रिल मशीन चल रही है। अब इसके ऊपर लोड देकर चेक करेंगे कि ये ठीक है कि नहीं। अब इसके ऊपर ड्रिल मशीन चला रहे हैं, ये अब ओके हो गया। इसे हम फिट करके बॉडी में दोबारा चेक।